जिला पुंछ के गांव 16 दिगवार में आज भारी तूफान और बारिश से काफी घरों को नुकसान पहुंचा है। बहुत से घरों के छत तेज हवा से उड़ गए और कुछ घरों की दीवारें भी गिर गई। लोगों को इस कारण बहुत ही परेशानियों का सामना करना पड़ा। PNI के लिए दिगवार पुंछ से सनी शर्मा की रिपोर्ट। नाम मंजीत सिंह है। मैं वार्ड नंबर 6 से पंच हूँ और आज जो ये हवा की वजह से उनका जो मकान आप देख ही रहे हैं, पूरा टीने टूने उड़ गई हैं सर, और बहुत नुकसान हो गया इनका सर। तो इधर बिजली के खंभे भी उड़ गए हैं, तारें टूट गई हैं, इनके मकान का बहुत लॉस हुआ है सर। बहुत ही सामान था इनका जो इन्होंने रखा हुआ था, अपना बिस्तरे थे और बर्तन थे इनके, अपना बेड वगैरह थे लकड़ी के, उसके बाद राशन था और सामान था छोटा मोटा, वो सब ही इनका जो तबाह हो गया और ख़राब बर्बाद हो गया। ये इनका देख लो जी कि पूरा मकान उड़ गया है और अंदर सामान ही था जो रोज़मर्रा का सामान होता है, कम से कम भी 4-5 लाख का इनका जो नुकसान हो गया है। ये हम अंदाजे से यही बोल सकते हैं, इसके ज़्यादा भी हो सकता है। दिगवार का रहने वाला हूं। जो मैंने दिगवार 16 के अंदर जो अपना घर बनाया हुआ था, आज अचानक तेज़ हवा चलने के कारण मेरा मकान का छत पूरी तरह से उड़ गया है, जिसकी जो चादरें हैं तकरीबन यहाँ से 200 मीटर दूर जाके गिरी हैं, जिसकी वजह से जो देख सकते हैं आप दीवारें भी टोटल डैमेज हो चुकी हैं। और इस अंदर जो सामान रखा हुआ था, फर्नीचर वगैरह, बिस्तर, खाने पीने का, उसमें से कुछ भी नहीं बचा। और मेरी इंतज़ामिया से यही रिक्वेस्ट है कि मेरी मदद की जाए, जिसकी जो कि मैं ये इसको दोबारा बना सकूं अपने घर को।